गुड मॉर्निंग क्लास, टुडे वी आर ऑन क्लास फोर मैथ्स, चैप्टर नंबर फोर, टिक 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 एंड पार्ट थ्री. इन फर्स्ट टू पार्ट्स वी लर्न अबाउट द 12 आवर क्लॉक एंड 24 आवर क्लॉक. नाउ व्हाट इज द यूनिट ऑफ टाइम? व्हाट इज द यूनिट ऑफ टाइम? मिनट्स, आवर्स, सेकेंड, डेज, दीज आर यूनिट्स ऑफ टाइम. 1 minute is equal to 60 seconds. 1 minute is equal to 60 seconds. 1 hour is equal to 60 minutes. 1 hour is equal to 60 minutes. 1 day is equal to 24 hours. 1 day is equal to 24 hours. And 1 month is equal to 30 and 31 days. 1 month is equal to 30 or 31 days. But in the month of February, it can be 28 or 29 days. The February month, जो आपका फरवरी मंथ होता है उसमें कितने डेज होते हैं? 28 और 29. 1 year is equal to 365 or 366 days. 1 year is equal to 365 or 366 days. It depends on the February month. If the February month have 28 days, then the year is equal to 365 days. But in the February month, it have 29 days, then the 1 year is equal to 366 days. Now, calendar. What is calendar? What is a calendar? A calendar is a chart or series of pages showing the days, weeks, and the month of a particular year. और गिविंग पर्टिकुलर सीजनल इंफॉर्मेशन. यानी जो आपका जो कैलेंडर है वो आपको एक पर्टिकुलर ईयर की है. जो आपकी जो 2019 का कैलेंडर है वो आपका डिफरेंट था, 2020 का डिफरेंट है. तो एक पर्टिकुलर ईयर के बारे में वो टोटली इंफॉर्मेशन देता है आपको, वीक्स की, डेज की एंड सीजनल इंफॉर्मेशन एंड फेस्टिवल्स के बारे में हमें कैलेंडर से ही पता चलता है. तो व्हाट इज ए कैलेंडर? ए कैलेंडर इज ए चार्ट और सीरीज ऑफ पेजेस शोविंग द डेज, वीक्स एंड मंथ ऑफ ए पर्टिकुलर ईयर और गिविंग पर्टिकुलर सीजनल इंफॉर्मेशन. कैलेंडर कैन बी टू टाइप्स, ऑर्डिनरी ईयर और लीप ईयर. ऑर्डिनरी ईयर एंड लीप ईयर कैलेंडर कैन बी ईदर ऑर्डिनरी ईयर और लीप ईयर. Ordinary year, any year with 365 days is called an ordinary year. For example, 2009, 2017, 2019. And leap year, any year which has 366 days is called a leap year. For example, 2012, 2016, 2020. How can you find whether the given year is ordinary year or leap year? For this, we take the example of 2019. Take the last two digit of given year. We have to take the last two digit of the given year. If the last digit of the given year is divisible by 4 and the remainder is 0. If the last two digit of the given year is divisible by 4 and the remainder is 0, then the year is leap year. Then the given year is leap year. If it does not zero, if the remainder is does not zero, then the given year is ordinary year. Like जब 19 को आप 4 से divide करोगे तो remainder is 3, and 20 को अगर आप 4 से divide करोगे remainder is 0. So 2020 is a leap year and 2019 was a ordinary year. Now, in the calendar, 1 year is equal to 12 months. 1 month is equal to 30 or 31 days. But in the February month, it have 28 or 29 days. And 1 week is equal to 7 days. Now, calendar can be of yearly calendar or monthly calendar. In the yearly calendar, where all the months, it shows all the 12 months. In the yearly calendar, it shows all the 12 months.
but in the monthly calendar, calendar where it present each month separately, जहाँ पे हर मंथ को आपको 12 पेजेस में शो करता है, यानी जो वन आपका पेजेस होगा उसमें ओनली वन मंथ शो करेगा, एंड जो आपका ईयरली कैलेंडर होता है उसमें आपको 12 मंथ आपको एक साथ एज ए चार्ट के रूप में आपको शो हो रहे हैं, लाइक दिस. नाउ मंथ्स एंड डेज, ऑल यू रीड अबाउट देम, तो सो रिकॉल दीज मंथ्स ऑफ द ईयर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर. व्हाट इज द डेज ऑफ द वीक आर संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे. नाउ डेट फॉर्मेट, देर आर डिफरेंट वे बाई विच वी कैन प्रेजेंट द डेट, बट स्टैंडर्ड फॉर्म इज DD/MM/YYYY. Here DD points toward the date. It can be 1 to 31, and MM months. It can be 1 to 12, and YYY it's 2020. जो भी आपका 4 digit की जो आपकी year होगी वो आप यहाँ पे लिखेंगे. तो जो each month हम जो ईच मंथ होता है, जो कोई भी मंथ होता है उसको हम एक पर्टिकुलर नंबर से प्रेजेंट करते हैं, तो इस रिस्पॉन्स टू ए पर्टिकुलर नंबर, लाइक दिस जनवरी 01, फरवरी 02, मार्च 03, अप्रैल 04, मई 05, जून 06, जुलाई 07, अगस्त 08, सितंबर 09, अक्टूबर 10, नवंबर 11 एंड दिसंबर 12. Like for example, 16 April 2020. यहाँ पे 16 अप्रैल की जगह हम क्या लिखेंगे, 04 एंड 2020. तो स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ दिस डेट 16/04/2020. Now come on after and before. यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल लिया है ईयर का 12th May 2019. यहाँ पे गिवन डेट है आपको 12th May 2019. व्हाट मंथ इज आफ्टर 6 month, यहाँ पे आपको जो गिवन डेट है उसके आफ्टर आपको 6 month बताना है कि व्हाट मंथ इज आफ्टर 6 months. फॉर दिस वी हैव टू एड, दिस इज 12th, यानी विच मंथ, मई, एंड हमें बताना है व्हाट मंथ इज आफ्टर 6 month. तो वी एड 5 with 6, 5 plus 6 is equal to 11, so here 11 represent the month November, so our answer is November, yani what month is after 6 month, November. Now what month is before 4 months, what month is before 4 months, so here 5 minus 4 is equal to 1, 5 minus 4 is equal to 1, our answer is January. Our answer is January. Now, given date is 12/6/2020, and 12th June 2020. What is 10 days after? यानी आपको यहाँ पे डेज के बारे में हम बात कर रहे हैं कि what is 10 days after? कि 10 days के बाद आपकी कौन सी डेट होगी? So 12 plus 10, 12 plus 10 is 22. तो अवर डेट इज 22/06/2020. नाउ व्हाट इज 10 डेज बिफोर, व्हाट इज 10 डेज बिफोर, तो 12 minus 10, यानी 2/06/2020, 2nd June 2020. वन ईयर आफ्टर, यहाँ पे अब हम ईयर की बात कर रहे हैं, वन ईयर आफ्टर यानी वन ईयर के जो आपकी 2020 है, तो इसके बाद वन ईयर आफ्टर, तो हमारा वन ईयर आफ्टर वी हैव टू ऐड वन इन द ईयर, तो आपकी ईयर है 2020, हियर वी ऐड वन इन द ईयर 2021, तो वन ईयर आफ्टर 12/06/2021. वन ईयर बिफोर, तो वी हैव टू सब्ट्रैक्ट वन फ्रॉम द ईयर, तो 2020 - 1, 2019, तो 12th June 2019.
Now, calculation of days. Calculation of days, like जो आपकी winter vacation है होती है उनमें हम calculation कैसे करेंगे कि हमारी कितने डेज की छुट्टियां हुई है वो कैलकुलेशन आप कैसे करेंगे. जैसे लाइक 2019 में आपकी विंटर वेकेशन हुई थी 5 दिसंबर से 23 जनवरी तक थी और आपके स्कूल रीओपन कब हुए थे 24 जनवरी को. तो 5/12/2019-23/01/2020 यानी आपकी 5 दिसंबर से 23 जनवरी तक आपका छुट्टियां हुई थी, विंटर वेकेशन थी. तो इन द दिसंबर मंथ टोटल डेज 31 डेज एंड इन द जनवरी 31 डेज. और दिसंबर में भी 31 डेज है एंड जनवरी में भी आपके 31 डेज है. तो सो टोटल 30, जैसे आपके 5 से आपकी छुट्टियां शुरू हुई तो उससे पहले 1-4 आपको यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करना है. तो 31-4 तो टोटल कितने हुए 27 डेज इन दिसंबर, यानी आपके 27 डेज दिसंबर के हुए. प्लस आपके जो 1 जनवरी से 23 जनवरी तक कितने डेज हुए आपके 23, 1-23 तक 23 डेज इन जनवरी. तो टोटल कितने हुए डेज 27+23=50 डेज ऑफ विंटर वेकेशन, 50 डेज ऑफ विंटर वेकेशन. नाउ वी रिवाइज द चैप्टर यूनिट ऑफ टाइम. फर्स्ट हमने यूनिट ऑफ टाइम किया, फिर व्हाट इज कैलेंडर एंड लीप ईयर एंड ऑर्डिनरी ईयर, आपका ईयरली कैलेंडर एंड मंथली कैलेंडर, डेज ऑफ द वीक एंड मंथ्स ऑफ द ईयर, डेट फॉर्मेट, आफ्टर एंड बिफोर, यानी आपको मंथ्स को अगर आपको करना हो कि अगर आपको मंथ्स पूछा जाता है आफ्टर एंड बिफोर तो आपको मंथ्स में ही प्लस और माइनस करना है. अगर आपको डेट के बारे डेज के बारे में पूछा जाता है तो आप किस में से करेंगे, डेट में से, एंड ईयर का पूछा जाता है तो आप ईयर के बारे में. और कैलकुलेशन ऑफ द डेज तो आपको वो देखना है कि कितनी कैलकुलेशन आपका, कौन सी डेट तक आपकी वेकेशंस थी और वहां से आपको सब्ट्रैक्ट करना है. थैंक यू स्टूडेंट्स, हैव ए नाइस डे.